अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद अतीक और आप देख रहे हैं एलसीडी गेम। तो दोस्तों ये आज हमारे पास एक एम्पलीफायर आया है रिपेयरिंग के लिए। तो दोस्तों इनके साथ ये वाले स्पीकर भी हैं। तो दोस्तों ये आजकल यही वाले एम्पलीफायर चल रहे हैं। दोस्तों इसको मैंने ओपन किया है, तो ओपन करके ना, तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारा जो है ना, ये ऑन बिल्कुल ओके हो रहा है। ये देखिए, ये आगे से मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये हमारी जो लाइट है ना इसकी, ये वाली जा रही है। ये देखें दोस्तों, ये लाइट हमारी जा रही है। तो आगे हम इसको चेक करते हैं। तो कस्टमर कह रहा है कि इसकी ना आवाज़ नहीं आती। तो दोस्तों सबसे पहले तो इसका जो मसला है ना, वो या तो इधर से कैपेसिटर का मसला हो सकता है। ये 2 कैपेसिटर लगे हुए हैं, ठीक है दोस्तों। तो अगर इनका मसला हो तो ठीक है, अगर इनका मसला नहीं, फिर ये डायोड लगे हुए हैं। तो दोस्तों अगर आपको डायोड चेक करने के तरीके का नहीं पता, तो वो ऑलरेडी मैंने वीडियो बना दिया, तो वो भी आप देख सकते हैं। तो दोस्तों तीसरे नंबर पे इसके अंदर जो है ना, ब्लूटूथ वाला सिस्टम नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो ब्लूटूथ वाला हो भी तो उनके अंदर भी सेम ही सर्किट होता है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों इसकी ये वाली पिन मैंने अपने पास से लगाई है। ये देखिए दोस्तों, ये मैंने अपने पास से, मेरे पास वो आरसी पिन नहीं थी, तो जिस वजह से ये मैंने खुद अपने पास से पिन लगाई है। तो दोस्तों ये अलहदा स्पीकर भी मैंने एक टीवी का लेके तो इसके साथ अटैच किया है, ठीक है दोस्तों। तो ये हम आपको ना इसके मसला दिखाते हैं। दोस्तों ये हमारा पीछे स्विच लगा हुआ है, तो इधर ना हमारी ग्राम नहीं आ रही, इधर ग्राम हमारी आनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारी ग्राम नहीं आ रही, जब हमारी ग्राम आ जाएगी तो इसका मतलब है आवाज़ आ जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो अब हम इसको ना चेक करते हैं, चेक करके हम बताते हैं आपको। तो दोस्तों ये देखिए, ये हमारे ना आईसी लगे हुए हैं अंदर। तो मैं जूम करके आपको दिखाता हूँ, तो इनका नंबर मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों ये 2030 आईसी है, ठीक है, 2030 2030 आईसी है। तो 5 पिन वाला आईसी है, ठीक है दोस्तों। जैसे आवाज़ का टीवी के अंदर आईसी लगा होता है ना, उस तरह का ये आईसी है, ठीक है दोस्तों। लेकिन इसका नंबर है 2030। तो दोस्तों ये हीट हो रहे हैं। तो दोस्तों इन आईसी को चेंज करना पड़ेगा, इन आईसी को चेंज करके ना, तो फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कर दें। तो दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक के मतलब हर किस्म की वीडियोज़ इस चैनल पे है। आप एलसीडी का काम सीखना चाहते हैं, वो भी वीडियो इस चैनल पे है। आप बल्ब रिपेयरिंग का काम सीखना चाहते हैं, वो भी इस चैनल पे है। आप एम्पलीफायर के रिपेयरिंग का काम सीखना चाहते हैं, वो भी इस चैनल पे है। तो दोस्तों चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक कर दें, और इसका जो है बेल नोटिफिकेशन भी दबा दें। तो दोस्तों हम आगे इसका वर्क शुरू करते हैं। तो इस आईसी को ना, इन तीनों आईसीयों को चेंज करना पड़ेगा हमें। एक आईसी चेंज करने से भी हमारा काम चल जाएगा, लेकिन दोस्तों अगर हम एक आईसी चेंज करेंगे ना, तो कल को हमारा दूसरा कोई और डेड हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो इसका मतलब हमें तीनों ही आईसी इसके चेंज करने पड़ेंगे। तो दोस्तों हम आईसी चेंज करके ना, तो फिर आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमने इसके तीनों आईसी चेंज कर दिए हैं। ये वाला भी चेंज किया, ये भी चेंज किया और ये भी चेंज किया। तो दोस्तों ये वाला स्पीकर अब मैं अटैच कर रहा हूँ इसके साथ। तो दोस्तों इधर से मैंने डायरेक्ट 2 तारें ली हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये मैंने ना ये स्पीकर की पिनें लगा ली हैं, ठीक है दोस्तों। तो आगे ये मैंने ये अपने पास हैंड फ्री की अलहदा पिन लगा के, तो इसको अब मैं ऑन करके ना तो आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये मैंने पीछे लगाई। तो दोस्तों इसमें ये ग्राम आ चुकी है, ठीक है दोस्तों। तो आपको कोई मैं सॉन्ग प्ले करके दिखाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये मैं आपको सॉन्ग प्ले करके दिखाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारा प्ले हो चुका है। तो ये देखिए दोस्तों, आवाज़ इसकी खोलता हूँ। तो आवाज़ खोलना, ये देखिए दोस्तों, ये हमारी आवाज़ आ चुकी है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कर दें, और मिलेंगे किसी और वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।